हाय गाइस, आप लोगों को पता ही होगा सर्दी का मौसम आ गया है। जुकाम, सर्दी, खांसी सबको हो गई है। क्यों ना आज हम भी कुछ वैसे ही कुछ प्रैंक कर तेरी। सॉरी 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 भाई। हाँ तो फिर आज का प्रैंक आपको तो समझ ही गया होगा कि नहीं। तो फिर मैं खाली आपको ये बोलना चाहता हूँ कि हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। हमारा चैनल नया है तो प्लीज़ सबको पता है कि सब्सक्राइब करो और बस ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करो। सब्सक्राइब करना, नीचे जो सब्सक्राइब बटन है रेड वाला, उसको प्लीज़ क्लिक करना। और हाँ, खास बात, आप लोग कमेंट रोलिंग के लिए हम लोग तैयार है। आप लोग जो चाहिए वो कमेंट आप कर दीजिए। Get over here! Monster kill. अरे पानी बिस्लेरी है, बिस्लेरी है।